हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज की वीडियो में आपको सालिया डैम द ब्यूटी ऑफ नेचर, जो कि भुवनेश्वर से 106 किलोमीटर दूर घने जंगल और ऊंची पहाड़ की बीचों में मौजूद है। तो गाइस वीडियो में साथ बने रहिए। मैं आपको लेकर जाता हूँ हमारी एरिया की सबसे खूबसूरत प्लेस द ब्यूटीफुल नेचर ऑफ सालिया डैम। तो चलिए। गाइस, भुवनेश्वर से 100 किलोमीटर घने जंगल में हम अभी पहुंच चुके हैं। अभी थोड़ी दूर यहाँ से 6 किलोमीटर दूरी में है सालिया डैम। तो मेरे साथ बने रहे और वीडियो देखते रहे। तो चलिए। फाइनली गाइस, हम 106 किलोमीटर ट्रैवल करने के बाद हम फाइनली पहुंच चुके हैं सालिया। और ये देखिए ब्यूटीफुल नेचर ऑफ सालिया डैम। और बहुत धूप हो रही है, तो चलिए अच्छे तरीके से आपको दिखा सकते हैं। तो गाइस, इस जगह में एक ट्विस्ट है, वो मैं आपको थोड़ी देर बाद डैम की दूसरी तरफ जाकर बताऊंगा। और देखिए गाइस, ये जो देख रही है कैनाल, यहीं से वाटर सप्लाई होता है। आसपास के गांव, सभी गांवों में वाटर जाता है। ये अच्छी गवर्नमेंट की एक अच्छा कोशिश है। तो यही वाटर सप्लाई से जो होता है ना, आसपास के गाँव में सभी किसान खेतीबाड़ी करते हैं और रसोई करने के लिए भी यही पानी बहुत हेल्पफुल करता है। तो अच्छा प्रयास है गवर्नमेंट की तरफ से। आप देख सकती हो, बहुत खूबसूरत नज़ारा और बहुत बहुत अच्छा जगह है सालिया डैम।
ये देख सकती है गाइस वाटरफॉल, जब बारिश के मौसम में इस लेवल तक पानी भर जाता है ना, तो वहीं से नीचे जाकर रिवर में मिलता है। और वो रिवर इस डैम के नाम पे रखा गया है, जिसका नाम है सालिया रिवर। वो रिवर बहुत गांव की दूसरी साइड होकर चिलिका में मिलता है। गाइस आगे आप देख सकती है दो भाई साहब घूमने के लिए इस जगह पर आई है, तो उनसे थोड़ी जानकारी लेती है इस जगह के बारे में। तो चलिए। आप कुछ बता सकते हैं डैम के बारे में? डैम के बारे में तो हम भी नए हैं, इसलिए आए हैं हम। आप कहाँ से हैं? हम छतरपुर से है। हाँ, मैंने अभी फर्स्ट टाइम मैंने भी आया है, इसके बारे में मैं तो नहीं जानती हूँ। देख रहा हूँ क्या क्या है। कैसा लग रहा है? किसी जगह कैसा लग रहा है? लग रहा है अच्छा है। मैं किसके बारे में बोलूँगा? और से सरकार के भैया बारे में बोलूँगा या आपके हमारी लोकल एरिया बताऊँगा? लोकल एरिया से इतना बताऊँगे तो ये डेवलप करने से ज़्यादा अच्छा रहेगा। यहाँ पे भीड़ भी होगा, राज्य सरकार की भी आय भी बढ़ेगा। और यहाँ पे तो कोई पार्क भी है तो नहीं। हाँ वो तो वो जरूरत है, वो तो है ना चाहिए। जैसे ही आंध्र प्रदेश में है तो ये तो है, वहाँ पे उसकी भी कोई सुविधा भी यहाँ पे नहीं है। हाँ टूरिज्म के लिए तो इतना रास्ता भी नहीं है, क्योंकि लोग भी ज्यादा आते हैं ना, भुवनेश्वर से लोग आते हैं पिकनिक वगैरह के लिए। ज्यादा उधर से जनवरी के महीने में ज्यादा लोग आते हैं, लेकिन इतने भी ज्यादा सुविधा हो नहीं कि वो अच्छे से एक पिकनिक जाना पड़ेगा। जैसे रास्ता भी इस साइड खराब है, लोग आते हैं तो गंजाम के साइड आते हैं, बरहमपुर की साइड। थैंक यू भाई, थैंक यू फॉर योर वैल्यूएबल टाइम। तो सो गाइस आपने देखा भाई साहब ने बहुत अच्छी बात बोली। तो गवर्नमेंट की तरफ से कोशिश होना चाहिए कि इस जगह को और खूबसूरत कैसे बना सकते हैं। तो चलिए अब रोड की दूसरी तरफ एक खूबसूरत मंदिर है जिसका नाम है माँ डोमनी मंदिर। तो उसी जगह पर आपको लेकर जाता हूँ, क्या क्या आप कर सकते हैं। तो वीडियो में बने रहे और चलिए मेरे साथ। मतलब कोई भी पार्टी वार्टी हो तो यहाँ पे आप बना सकते हो। और किचन, हमारा इस जगह का जो किचन है ये आप देख सकते हो अच्छी तरीके से। और आगे ये जो मंदिर है वो शिव टेम्पल है, वो भी हम आपको दिखा देते हैं सामने की तरफ से। आई थिंक हमारा थोड़ा आने में लेट हो गया, तो इसीलिए मतलब पुजारी जा चुके हैं। दर्शन तो आज नहीं कर सकते। तो देखिए कितना घना जंगल है। होप गाइस आपको ये जगह अच्छी लगी होगी। तो चलते हैं। और एक हमारा अभी लास्ट प्लेस है अभी, तो बाघड़िया वो उसको बोलते हैं, वहाँ पे भी अच्छा जगह है, मतलब पिकनिक करने के लिए एकदम परफेक्ट है वो जगह। और वहाँ से व्यू भी एकदम कड़क है। और जो पानी का मैंने बताया था ना, तो वाटर सप्लाई जो हमारा होता है NS एरिया बानपुर के और बालुआ के में भी, तो वहाँ से वो जाता है। और वो मैं आपको अच्छी तरीके से दिखाऊँगा उस जगह को। चलिए देखते। सो गाइस वो जगह जाने से पहले मैं आपको सालिया डैम की एक छोटी सी पार्क है वो आपको दिखाना चाहता हूँ, ताकि जब आप आए तो क्या क्या एंजॉय कर सकते हो। जैसे कि आप देख सकते हो ये स्लाइडर है,
जो कि इतनी अच्छी कंडीशन में नहीं है। और मैं आपको आगे जाके ये दिखा रहा हूँ झूला। तो फाइनली गाइस, मैं आपको जो बोल रहा था कि वाटर सप्लाई होता है वहाँ से, फाइनली हम पहुँच चुके हैं। आप ये देख सकते हो गाइस, ये जो आप देख रहे हो ये यहाँ से वाटर सप्लाई होता है बानपुर NAC में। और आगे जाके मैं आपको अच्छी तरीके से वो व्यू दिखाता हूँ, चलते हैं। सो गाइस, ये जो आप ये घर देख रहे हो, यहाँ पे आप पिकनिक वगैरह बना सकते हो। और देखो गाइस, फोटोग्राफी के लिए एकदम ये जगह परफेक्ट है। और अपने फ्रेंड फैमिली के साथ आइए और अच्छे से मौज करके जाइए। होपफुली गाइस ये जगह आपको अच्छे लगा होगा और हमारा वीडियो भी। तो देखिए गाइस कितना खूबसूरत नज़ारा है। तो चलिए गाइस।